दोस्तों, ज़ीशान महमूद के चैनल पर मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। भाइयों, ये ब्लैक कलर की अलमारी है। इसमें आप देखें कि इसमें सबसे पहले आप अपनी चीज़ें रख सकते हैं। ये है दरवाज़ा, अंदर फ्रिज है इसके, और इसमें आपको ओवन मिल जाता है और माइक्रोवेव मिल जाता है। सबसे पहले आप इसमें गर्म कर सकते हैं, और उसके बाद जो है नीचे आपको जो है ओवन मिल जाता है मुर्गी बनाने के लिए। ये आपको दिखाते हैं, पर ये लॉक है अंदर। और नीचे आपको अलमारी मिल जाती है, दराज मिल जाते हैं चीज़ें रखने के लिए, जैसे नमक वगैरह सब कुछ। और ये देखें, इसके ऊपर भी जगह है, इसमें भी सामान रख सकते हैं। और साथ में आपको किचन मिल जाता है, जिसमें आप किचन का सामान रख सकते हैं। साथ में ये बर्तन वगैरह के लिए, और उसके साथ कुछ डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। और ये अलमारी है, और इसके अंदर ग्लास वगैरह रख सकते हैं भाई आप। और उसके बाद ये चीज़ें रखने के लिए ऊपर भी है, और ये साथ में जो है आपको दिखाते हैं खोल के, इसमें ग्लास वगैरह रख सकते हैं। और बाकी जो भी है नमक मसाले वगैरह मिर्च वो भी रख सकते हैं। उसके बाद जो है आपको इलेक्ट्रिकल ओवन मिल जाता है, इसमें आप जो है पका सकते हैं सब कुछ। और इसमें इसकी ज़रूरत नहीं है सिलेंडर की, और आप इस तरह बना सकते हैं। इसमें छुरी वगैरह कांटे रख सकते हैं। ये बहुत प्यारा सेटअप है, आप इस तरह डिज़ाइन कर सकते हैं। किचन ब्लैक है और ये सब कुछ है, ठीक है। ये देख लें, माशाल्लाह कितना प्यारा है। और उसके बाद ये चूल्हा है, ये सिंक है, इसमें आप बर्तन धो सकते हैं। फिर भाइयों आपको ये दिखाते हैं इस किचन का दूसरा डिज़ाइन। ये देखें, सबसे पहले ये अलमारियाँ हैं, इसके अंदर आपको भी खोल के दिखाते हैं क्या कुछ है। इसमें चीज़ें रख सकते हैं अंदर भरने के। ये भी ऐसी है, ये देखें किचन है ब्लैक कलर का। ये बर्तन का स्टैंड है, ये वॉल वेसन है बर्तन धोने के लिए। चेक करें आप, इधर जो है लगा सकते हैं चीज़ें वगैरह। उसके बाद इसमें दराज वगैरह भी हैं। ये देखें, ये दरवाजे खुल गए। और इसमें आपको इलेक्ट्रिक चूल्हा भी मिल जाता है, जैसे पहले की तरह। ये ओवन है, इसमें आप मुर्गी पका सकते हैं। उसके बाद आप डिज़ाइन कर सकते हैं ऊपर से, माशाल्लाह सब कुछ है। पानी वगैरह रख सकते हैं आप लोग। और इसके किचन में डिज़ाइनिंग है, टेबल है, बंदा बैठ के खाना खा भी सकता है। और इधर जो है विंडो भी बना सकता है बाहर का व्यू देखने के लिए। ये आप अच्छा खासा डिज़ाइन कर सकते हैं। ये फुल लकड़ी का है, लकड़ी का स्टूल। और ये भी लकड़ी का है। फिर ये आपको दिखाते हैं वाइट कलर का किचन है। इसमें सबसे पहले तो आप चेक करें कि ये टेबल है, चेयर है इसमें बैठने के लिए। और उसके बाद जो है ये सिंक है बर्तन धोने के लिए, और आप इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। ये बर्तन का स्टैंड है, इसमें स्टैंड मिल जाता है आपको। और ये जो है अलमारियाँ मिल जाती हैं। सबसे पहले वो दिखाते हैं, ये देखते हैं। उसके बाद ये भी अच्छी है, इसमें आप कप शप रख सकते हैं। और इसके साथ में जो है ये सेटअप है, ये भी अलमारी है। और ये सेटअप है, इसमें माइक्रोवेव भी पकड़ सकते हैं। और उसके बाद जो है ये नीचे इलेक्ट्रिक चूल्हा है, और इसका खोल के देखिए लॉक है। इसके बाद ये चमचे वगैरह जो भी हैं वो आप रख सकते हैं। और इधर से ये एग्जोज है, ये बाहर की तरफ फेंकेगा अंडा, ये जो भी फेंकेगा शकशुका टाइप। और ये भी अलमारी है। और यहाँ पे जो है गरम गरम बर्तन पकड़ने के लिए कपड़े लटके हुए हैं। और ये देखो माशाल्लाह सेटअप अच्छा है। ये भी वाइट कलर का फुल सेटअप है, सही है।
ये चेक करें भाइयों, इसमें ये अलमारियाँ माशाल्लाह ये बहुत अच्छी हैं। इसमें सारे कलर हैं। ये ऊपर नीचे 3 खाने हैं इसके अंदर, और इसमें सारे कलर अवेलेबल हैं। ये वाइट कलर, ये रेड कलर, और ये ग्रे कलर, और ये थोड़ा सा कलर है। ये देखें भाइयों, आपको ये तरह तरह की टूटियाँ भी इधर हैं। ये ऐसे घूमती है, ये ऐसे घूमती है, ये स्टाइल जो है टूटी का ऐसे करके ऐसे घूमता है, और ये फुल सर्कल है, फुल ऐसे घूमेगी। ये चेक करें आप क्या क्या स्टाइल है। ये लंबा स्टाइल है, इसमें तो कैसे भी कर लो। ये ऊपर लगी हुई है, जैसे ऐसे ट्रॉली इससे है।